हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस, अपने कुत्ते को मैं ले जा रहा हूँ खेत में घुमाने टहलाने के लिए। तभी गाइस मैं देखता हूँ कि प्राइमरी की छुट्टी हो चुकी है। सभी बच्चे आ रहे हैं रोड पे। देखिए, छोटे छोटे बच्चे हैं। उसी उसूल की एक छोटी लड़की बोलती है कि मैं इस कुत्ते को खिला सकता हूँ, लेकिन मैं बोलता हूँ कि नहीं, क्योंकि ये कुत्ता किसी अनजान आदमी को देख के भी काट सकता है। इसलिए सीधा इसको मैं अपने खेत में लेके जाता हूँ, लेकिन वहाँ पर एक लड़की आ जाती है इसे खिलाने के लिए। उस लड़की को फिर से मैं मार के भगाना चाहा। लड़की मार नहीं रही थी, इसलिए उसके पीछे अपना कुत्ता मैं लगा दिया। कुछ देर तक उसे कुत्ता दौड़ाया और वो अपने घर चली गई। अब आया ना लाइन पे। मैं देखता हूँ कि मम्मी खेत में कुछ काम कर रही थी। कुत्ते को लेकर जाता हूँ मैं घर और उसे घर पे बांध के और दोबारा मैं खेत में आकर लहसुन खनने लगता हूँ।